देखो दोस्तों, आप कैसे हैं? खैरियत से हैं यार? लव बर्ड्स लव बर्ड्स लव बर्ड्स, अच्छा मेरा चैनल है लव बर्ड्स के नाम से है। आप काइंडली उसको सब्सक्राइब करें, आपको अच्छी इन्फॉर्मेशन मैं दूंगा और करंट अफेयर्स जो होते हैं लव बर्ड्स के उसके हवाले से भी दूंगा। लव बर्ड्स का जो बिजनेस है ना, बेसिकली ये उन लोगों के लिए ज़्यादा फायदेमंद है जो शौकीन मजाज के हैं। जो शौकीन मजाज के लिए उनके लिए वो फायदेमंद नहीं है लव बर्ड्स, क्योंकि इसमें ये सीन हुआ है कि लव बर्ड्स इस वक्त मार्केट बिल्कुल क्रैश हो गई है। यानी कि आप ये देखें कि जो अल्बाइनो था वो 15-15, 20-20, 10-10 हज़ार का जो अल्बाइनो सिंपल रेड आइज अल्बाइनो जो है, इतने की उसकी प्राइस थी। अभी आज की डेट में मैंने कितने का परचेज किया है, आपकी सोच है कि मैंने 1200 का अल्बाइनो परचेज किया है। और अब ये देखें कि जो अल्बाइनो स्प्लिट जिसे कहते हैं रेड आइज का, वो कितने का मैंने